साथियों नमस्कार, मैं संजय तमोली आगरा से। साथियों ये है हमारा स्योरिंग पैड। इसे हमें कैसे इस्तेमाल करना है, ये नॉर्मल आप देख सकते हैं। इसे हमें ऐसे करके ऐसे नॉर्मल तरीके से ऐसे हमें इसको ऐसे बांधना है और इसे आप देखेंगे पीछे बैक साइड में इसको इस तरीके से हमें कनेक्ट कर लेना है। आप देख पा रहे हो बहुत ही आसान है। इसको अपने खर्राटों के लिए और माइंड के लिए बहुत तरीके से बहुत ही बेहतरीन तरीके से वर्क करता है। थैंक यू वेरी मच।